वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एडवांस योग बाय पारसमल दुग्गड़। आज हमको एक स्पेशल वीडियो बनाने जा रहे हैं जो स्पेशल स्नोरिंग के लिए, खर्राटा के लिए। जो व्यक्ति खर्राटा लेता है वो आराम की नींद निकालता है, लेकिन अपने पास में सोने वाले को ये मजबूर कर देता है भैया दूर जाके सो जा। खर्राटे क्यों आते हैं? जब गले में टिश्यू में वाइब्रेशन होता है, प्रकंपन होता है। इसके कई कारण हैं, ओवरवेट, क्रोनिक साइनस, स्मोकिंग, ड्रिंकिंग आदि कई कारण है। इससे कभी कभी बॉडी में ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है और जिससे कई तरह की परेशानी हो सकती है। आइए आज हम जानते हैं हम कैसे खर्राटों से छुटकारा पाएं। इसके लिए सरल उपाय बता रहा हूं। उपाय बताने से पहले आपसे निवेदन करना चाहूँगा, यदि आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें और जो आइकॉन बेल है उसको दबाना ना भूलें, जिससे आपको नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन रोज़ मिलता रहे। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ होम रेमेडी। होम रेमेडी के द्वारा हम घर बैठे कैसे इलाज कर सकें। सरल इलाज आराम से कर सकते हैं। 1 गिलास गरम गुनगुना पानी लीजिए और उसमें 1 चम्मच शहद मिला दीजिए और उसको अच्छी तरह से हिलाकर रात को सोने से पहले पी लीजिए। इससे खर्राटों में राहत मिलती है। दूसरी होम रेमेडी, 1 गिलास गरम दूध लीजिए, उसमें 2 चम्मच हल्दी डालिए और उसको हिलाकर सोने के 20 मिनट पहले आप इसे पी सकते हैं। इससे भी खर्राटों में राहत मिलती है। सब होम रेमेडी आपको एक साथ नहीं करना है। तीसरी होम रेमेडी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। जैतून का तेल लें आधा चम्मच, उसमें 2 चम्मच शहद मिलाकर रात को सोने से पहले आधा घंटा पहले लें। इससे भी आराम मिलता है। हल्दी आप जब तक आराम नहीं मिले तब तक ले सकते हैं। जैतून का तेल आप 4-5 दिन लेकर देखिए। इसके अलावा ऐसे कई प्रयोग है जो हमें सावधानी रखना चाहिए। पीठ के बल ना लेटें, करवट लेकर लेटें और अच्छी पोजीशन में लेटें। वैसे लेफ्ट साइड करवट लेकर सोना बेहतरीन है, उसमें खर्राटे आपको नहीं आएंगे। अब मैं बता रहा हूँ आपको सूरज किरण रंग चिकित्सा का प्रयोग जो अद्भुत है और नेचुरल है, प्राकृतिक है। आपको ये पिकॉक ब्लू की कांच की बोतल लेना है, उसको 3/4 पानी से भर दीजिए। पानी एकदम स्वच्छ और साफ सुथरा होना चाहिए। या पानी को गर्म करके आप ठंडा करके फिर भर दीजिए। 6 से 8 घंटा कड़क धूप में रखिए। एक लकड़ी का गट्ठा रखिए, उस पर रखिए। बोतल को अच्छे से साफ करके रखिए और उसको सूर्यास्त से पहले आप घर में अंदर रख दीजिए। ये आपकी दवा तैयार हो गई। 1 दिन 2 दिन रख सकते हैं। फिर भोजन से 15 मिनट पहले या 20 मिनट पहले आप 4 से 6 चम्मच ये सुबह शाम लीजिए। इससे खर्राटों में अच्छा आराम मिलता है। इसके अलावा आप आसन के प्रयोग कर सकते हैं। सिंहासन कर सकते हैं, मत्स्यासन कर सकते हैं और सर्वांगासन कर सकते हैं। ये योग भी महत्वपूर्ण इसमें सहयोग करते हैं खर्राटों में। तो इस तरह हम एक एक प्रयोग करके खर्राटों से छुटकारा पा सकते हैं। खर्राटों के लिए जो मैंने होम रेमेडी बताई है उसको आप ध्यान से समझ लीजिए। गर्म पानी में जो शहद डाल के पिया जाता है वो आप लंबे समय तक पी सकते हैं और दूध में जो हल्दी डालकर पी जाती है 25 से 30 दिन ले सकते हैं। और जैतून के तेल में जो शहद मिलाकर लिया जाता है वो 4 से 5 दिन लें, अपनी सुविधा अनुसार और किसी एक्सपर्ट की राय लेके लें। इसके अलावा खर्राटों में हरी इलायची भी बहुत अच्छा काम करती है। हरी इलायची का पाउडर बनाएं। 1 से 2 ग्राम पाउडर सोने के 20 मिनट पहले आप लीजिए। इससे रेस्पिरेटरी सिस्टम को अच्छी एनर्जी मिलती है और उसके लिए अच्छा है। इसके अलावा हमें सावधानियां रखनी चाहिए। खाने पीने में सावधानी, गरिष्ठ पदार्थ नहीं खाने चाहिए, मैदे की चीज़ें नहीं खानी चाहिए, फ्राई चीज़ नहीं खानी चाहिए। इसका भी परहेज रखना चाहिए और ठूस ठूस कर हमें नहीं खाना चाहिए। अब हम स्नोरिंग के लिए सुजोग के कुछ पॉइंट सीखेंगे, एक्यूप्रेशर के। ये भी सुजोग थेरेपी भी हमें अच्छा लाभ मिलता है। इसमें सब पॉइंट्स आए हुए हैं। देखिए जो अंगूठे का भाग दिखाई दे रहा है, यहाँ पर नाक का भाग है, इसे लोकेट करिए। ये मैं निशान लगा रहा हूँ, ये नाक का भाग है। अब आप जिमी लीजिए और जिमी से प्रेस करिए
रोटेट, रिलीज, प्रेस, रोटेट, रिलीज। एक बार और, प्रेस, रोटेट, रिलीज। इस तरह स्टिमुलेट करिए आप। इसके अलावा अगर आपके पास जिमी नहीं हो तो ऐसी माचिस की काड़ी भी ले सकते हैं, इससे भी आप कर सकते हैं इसे धीरे धीरे। अगर ये भी नहीं हो और पेंसिल हो और पेंसिल का भाग ऐसा हो एकदम स्मूथ गोल हो तो ऐसे आप धीरे धीरे कर सकते हैं पेंसिल से भी। चुभने वाली चीज़ नहीं होनी चाहिए। लेडीज लोगों की जो बालों में पिन लगती है वो भी पिन पीछे से गोल होती है, तो वो भी इससे आप उपयोग कर सकते हैं। स्टिमुलेट करने के बाद देखिए आपको दिखाई दे रही है पेपर टेप के ऊपर मैंने स्टार मैग्नेट लगाई है। ये स्टार मैग्नेट कोई भी एक्यूप्रेशर की दुकान पे मिल जाती है। आप इसको यहाँ पे ऐसे लगा सकते हैं और 4-5 घंटा रख सकते हैं। अगर आपके पास ये स्टार मैग्नेट भी नहीं है तो आप मूंग की सीड भी लगा सकते हैं। ये देखिए मूंग, ये मूंग आपको दिखाई दे रहा है। इस तरह इसका वाइट भाग ऊपर रहना चाहिए और ये स्किन से टच होना चाहिए। इस तरह ये भी लगा सकते हैं। मूंग के स्थान पर हम मेथी भी लगा सकते हैं, उसी जगह आप मेथी लगा सकते हैं, तो इसे प्रेशर अच्छा आता है मेथी से। तो आप मेथी की सीड बना दीजिए। इस तरह देखिए मेथी के दाने आपको दिख रहे हैं, ये यहाँ पे लगा सकते हैं हम। ये इससे हमारे स्नोरिंग में अच्छा लाभ मिलता है। इसको फिर पे कर सकते हैं। इसके अलावा बियोल के पॉइंट्स हैं जिसमें येलो मैग्नेट एक साइड होती है, दूसरी साइड वाइट होती है। उस मैग्नेट का प्रयोग हम ये जो रिंग फिंगर दिखाई दे रही है इसके ठीक बीच में यहाँ पर 3 पॉइंट से 1, 2, 3 और 3 पीछे की साइड में 1, 2 और ये 3 दोनों हाथों में लगा सकते हैं। बियोल मैग्नेट जो होती है उसका कलर पीला रंग का होता है। अगर पीला रंग अगर स्किन से टच होता है तो ऊर्जा बढ़ती है, और वाइट रंग अगर स्किन से टच होता है तो ऊर्जा घटती है। तो मैं आपको एक प्रयोग बताता हूं। अब आपको मैं बता रहा हूं बियोल मैग्नेट चिकित्सा। ये देखिए मेरे हाथ में एक मैग्नेट है छोटी सी, इसका पीला कलर ऊपर और ये नीचे वाइट कलर दिखाई दे रहा है। अगर हमें ऊर्जा बढ़ानी है, अगर स्किन से वाइट कलर टच होता है और पीला ऊपर रहता है तो ऊर्जा घटती है, और पीला टच होता है और वाइट ऊपर रहता है तो इससे हमारी ऊर्जा बढ़ती है। इस तरह तो इसमें हम 3 जगह पॉइंट लगाएंगे। इसमें देखिए आप सबसे पहले ये आपको पट्टी दिखाई दे रही है, जो ये 2 पीली साइड इस बियोल की दिखाई दे रही है और एक वाइट साइड, और इसको हम लगाएंगे अंगुली के बिल्कुल यहाँ रिंग फिंगर के यहाँ लगाएंगे। तो इसमें देखिए आप ये जो अभी ऊपर से वाइट दिखाई देगी और पीली ये अंगुली से टच हो रही है, तो इससे हमारा एनर्जी लेवल बढ़ता है। ये आगे की साइड, और अब ये स्मॉल फिंगर की साइड ये वाइट है। इसमें एक ध्यान रखिए, बीच में ऊपर से देखिए, अगर अंदर से आपको समझ में नहीं आता, जो ऊपर से ये वाइट दिखाई दे रही है और ये भी वाइट, जो ये वाइट वाला भाग है ये स्मॉल फिंगर की ओर, और जो ऊपर पीला दिखाई दे रहा है ये मिडल फिंगर की ओर है। अब ये ध्यान देना है, स्किन से हमारी ये दोनों मैग्नेट, पीला रंग जो स्किन से टच हो रहा है, इसमें वाइट रंग टच हो रहा है, तो इसमें हमारी ऊर्जा घटती है और इसमें बढ़ती है। रिंग फिंगर के ऊपर हमने पहले मैग्नेट लगाकर बता दी। अब इसके पीछे वाले भाग में अब देखिए आपको ये 3 मैग्नेट दिखाई दे रही है, 2 वाइट दिखाई दे रही है, एक पीली। मैग्नेट एक ही, उनके आगे पीछे के कलर अलग होते हैं। तो अब वाइट है वो स्किन से टच होगी और एक पीली टच होगी। जो वाइट टच होगी वो दोनों मैग्नेट का ये मिडल फिंगर की तरफ होना चाहिए, और ये जो वाइट दिख रही है वो स्मॉल फिंगर की तरफ। यानी पीला जो स्किन से टच हो रहा है स्मॉल फिंगर की तरफ, और जो वाइट स्किन से टच हो रहा है मिडल फिंगर की तरफ। ये आप रात को लगा दीजिए, कम से कम 6-7 घंटा इसको रख सकते हैं, और दोनों हाथों की अंगुलियों में लगा सकते हैं, राइट हैंड की रिंग फिंगर और लेफ्ट हैंड की रिंग फिंगर में। इसे बियोल चिकित्सा कहते हैं, और ये बड़ी सावधानी से करना चाहिए और पूरा समझ कर करना चाहिए। ये अच्छा प्रयोग है, इससे खराटों में अच्छा आराम मिलता है। खराटे के लिए प्राणायाम भी बहुत अच्छा है, उसमें उज्जयी प्राणायाम बहुत अच्छा है। उज्जयी प्राणायाम में श्वास भरते समय श्वास गले से स्पर्श करता है, यानी स्वर यंत्र से टकराता है। आपको जो गड्ढा दिखाई दे रहा है गले में, इसको हम संकुचित करते हैं और श्वास भरते हैं। इसमें 3 तरीके से किया जाता है। एक सिंपल में हम इसको खींचेंगे
और श्वास भरेंगे तो उसकी मधुर मधुर आवाज कानों में सुनाई देगी। दूसरा प्रयोग में हम खेचरी मुद्रा, जीवा को अग्रभाग को तालू से लगाते हैं, और तीसरा कबूतर की आवाज निकाल के कर सकते हैं। तो मैं आपको कबूतर की आवाज वाला बता रहा हूं, इससे तुरंत इफेक्ट आता है। यहां पर देखिए आप, इस तरह आवाज निकाल के हम भरते हैं तो श्वास गले में घर्षण करता है, तो इससे खराटों में आराम मिलता है। और सिंपल आप इसे भी कर सकते हैं, धीरे धीरे श्वास भरें, गले को संकुचित करें, जिससे श्वास स्वर यंत्र से टकराएगा। इस तरह इस तरह भी प्रयोग कर सकते हैं। और यहाँ पर नीले रंग का ध्यान, जो आपको मैंने बोतल बताई थी पिकॉक ब्लू, मयूर की गर्दन के जैसा यहाँ पर आपको ध्यान करना है। कैसे करना है मैं उसका आइडिया बताता हूँ। दोनों हाथों में ज्ञान मुद्रा लगाइए, आंखें कोमलता से बंद कर दीजिए, फोकस करिए माइंड को कंठ के मध्य भाग पर, जिसे विशुद्धि केंद्र कहते हैं। यहाँ पर चमकते हुए नीले रंग का ध्यान करें, ब्राइट ब्लू कलर विजुलाइज करें। केवल नीला रंग देखना है कंठ के मध्य भाग पर। कंठ के मध्य भाग पर चमकते हुए नीले रंग का ध्यान। चमकता हुआ नीला रंग, ब्राइट ब्लू कलर का ध्यान। अनुभव करें मेरे खराटे कम हो रहे हैं, गले की सूजन कम हो रही है, श्वास लेने में आसानी हो रही है। इस तरह आप 1 मिनट, 2 मिनट, 3 मिनट, 5 मिनट का ध्यान कर सकते हैं, जिससे आपको खराटों में अच्छा आराम मिल सकता है। मैंने काफ़ी प्रयोग बताए आपको, होम रेमेडीज के बताएं, योग के बताएं, प्राणायाम बताएं आपको। योग में हम सिंह मुद्रा कर सकते हैं। सिंह मुद्रा में जैसे वज्रासन में बैठना है आपको इस तरह, और पैरों में ऐसा फासला करके दोनों हाथ इस तरह रखिए, श्वास भर के सिंह की तरह दहाड़ना है, जीवा को बाहर निकाल के। एक बार मैं आपको बता रहा हूं, श्वास भरें, छोड़ते हुए स्टार्ट। इस तरह 3 से 5 आवृत्ति कर सकते हैं। फिर गले की ऐसे मालिश कर दीजिए, इससे खराटों में अच्छा आराम मिलता है। जो प्रयोग आपको अच्छा लगे जमे, वो प्रयोग आपको करना है। योग रोज कर सकते हैं, प्राणायाम रोज कर सकते हैं, ध्यान रोज कर सकते हैं, लेकिन होम रेमेडी में से एक एक प्रयोग करना है, एक साथ सब नहीं करना है। इससे आपको जरूर लाभ